फर्स्ट मिनिस्टर रिस्पॉन्स टू जगतार सिंह जौल केस शेम्स यूके गवर्नमेंट। उन्होंने कहा कि इट शेम्स द यूके गवर्नमेंट विच हैज द पावर टू सीक हिज रिलीज बट डिक्लाइंस टू डू सो इंस्टेड मेकिंग वेग स्टेटमेंट्स ऑफ कंसर्न फॉर हिज वेलफेयर। 5 साल पहला विआह करान गया जग्गी जौल, जदों विआह हो जाता है अपनी वाइफ के नाल सिंघणी नाल शॉपिंग लई है ते किवें उन्हूं घेर के आके गड्डी सुट के पुलिस चुक के लै जांदी है। और रिप्रीव का यह कहना है भी ये होया ही MI6 जिहड़ी इन्हां दी बाहरले मुल्कां च एक्ट करने वाली इंटैलीजेंस है उहदी टिप ऑफ दे उत्ते भी प्रॉपर चार्जशीट फाइल नहीं हुई 5 साल तो ज़्यादा वक्त। और यूनाइटेड नेशंस की जिहड़ी इस फील्ड नाल डील करने वाली संस्था है उन्हें भी इनू इलीगल डिटेंशन किया। स्कॉटलैंड जिहदा शहर ही है और कितनी बारी स्कॉटिश नैशनलिस्ट पार्टी के MPs ने पार्लियामेंट के विच सवाल चुके है। एक स्टेज पर 130 के करीब मैंबर्स ऑफ पार्लियामेंट ने इस दे उत्ते, लेकिन क्योंकि आप ही जड़े ने वो करवाने वाले ने तो एक्टिव वो कह देंगे जी वी आर वर्किंग एवरीथिंग विल बी दिस दैट। व्यूअर्स वेलकम बैक टू प्रोग्राम। सो व्यूअर्स गलबात करन जा रहे हैं ब्रिटेन दे सिटीजन जग्गी जौल नूं भारत दी कैद विच पिया 5 साल तो ज़्यादा जड़ा समा हो चुका है। और जग्गी जौल दे भरा ने स्कॉटलैंड सरकार दे मुखी फर्स्ट मिनिस्टर नाल जड़ा इस संबंधी मुलाकात की है। उन्होंने कहा है कि स्कॉटलैंड दी सरकार जड़ी है खुल के जग्गी जौल की रिहाई लई जतनशील है, पर जड़ी बरतानिया की सरकार का रवैया बड़ा शर्मनाक है। सो इस पर गलबात करन तो पहला जड़े तुहाडे मैसेज ने लाइव जड़े यूट्यूब के उपर वो आप एक्नोलेज कर जा रहे हैं। सो बलकार सिंह और आल अबाउट ट्रूथ एंड सिखिज़म सानू फतेह बुलाते हैं। और इस तरह हरदीप सिंह खालसा जिंदाबाद कहते हैं। और इस तरह जस जी कहते हैं कि जय शंकर क्लचिंग एट स्ट्रॉज डेमोक्रेसी जैत नोज BJP विल बी विनर इन 24/6 वर्ल्ड पार्लीमेंट प्लेइंग चैस मोदी RSS BJP playing marbles and spinning tops. I notice another just in chat room. So ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਲਕਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਗੁਲਾਮ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ। ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜੈਸਟ ਜੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਟਰਮੀਨੋਲੋਜੀ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਹੈ ਸੋ ਕਾਲਡ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ 'ਚ ਕਿ 24 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਆਪਣੀ ਜਿੱਤ ਕੱਢਣੀ ਹੈ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵਰਲਡ ਸਿੱਖ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਚੈਸ ਪਲੇ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੋਦੀ RSS BJP ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬੰਟੇ ਖੇਡ ਰਹੇ ਨੇ। ਚਲੋ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਸ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ। ਹਾਲਾਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਵਰਲਡ ਸਿੱਖ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੂੰ ਮੋਰ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜਸਵੀਰ ਬਰਾੜ ਜੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਜਾਸ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਸੀ ਔਰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਤਾਂ ਬਣ ਕੇ ਰਹੇਗਾ। ਔਰ ਸਿੰਗਰ ਚਾਹ ਜੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੂਰਮਾ ਸਮਰਾ ਸੋਰੀ ਆਲਵੇਜ਼ ਮੈਂ ਅੰਗਲ ਸਮਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵਿੱਚ 4 June 2023 ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦੀ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਗਾਈ ਜੋ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗਿਆਨ ਜੋਤ ਵਿੱਚ ਸੰਪੂਰਨ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਜਿੰਨੀਆਂ ਚੀਕਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਇਹ ਰੁਝਾਨ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਵਿਸਾਖੀ ਜਾਂ ਖਾਲਸਾ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ 'ਤੇ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ June 84 ਔਰ ਈਵਨ November 84 'ਚ ਵੀ ਇਹ ਪਿਰਤ ਪਾ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਰ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਮਾਈਂਡਰ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਗੱਲ ਕੱਲੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਘੱਲੂਘਾਰੇ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੋਦ ਮਿਲੀ ਜਿਹੜੇ ਜੂਝ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ, ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਫ ਲੈਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਨੈਕਸਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹੀ ਤਰੀਕਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਤਕਲੀਫ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਉਹ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਜਿਉਂਦੇ ਜੀ ਤਾਂ ਡਰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਤੋਂ ਵੀ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਸਿੰਘਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਵੀ ਬਿਆਨ ਸਿੰਘ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਐਲੀਮੀਨੇਟ ਕਰਤਾ ਮੌਕੇ 'ਤੇ, ਇੱਕ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹੈਂਗ ਕਰਤਾ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਵਾਰੀਅਰਸ ਨੂੰ ਜੀ। ਔਰ ਜਸ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਬਾਂਦਰੀ ਦੇ ਮਰਨ ਤੇ ਬਾਕੀ ਬਾਂਦਰ ਕਿਵੇਂ ਟੱਪਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਸ਼ਿੰਦਾ ਗਿੱਲ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਠਾਰੂ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਖਾਲਸਾ ਨੂੰ ਵਰਦਾਨ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਨੂੰ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ, ਖਾਲਸਾ ਸੱਚ ਦੀ ਪੈਂਠ 'ਤੇ ਹੈ ਅਤੇ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦਾ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪੱਖ ਸਮਾਜ ਦਾ ਮਹਾਨ ਰੋਗ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਇਲਾਜ ਸਿੱਖ ਕੋਲ ਹੈ, ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਭਗਵਾ ਹੋ ਰਿਹਾ।
हाँ हाँ नहीं हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक फरमाया। गल आइडियोलॉजी दी है, एक पासे बॉर्न डिस्क्रिमिनेशन है कास्ट सिस्टम, तो एक पासे रब दी दात मान के कि भाई सारे साहेब मेरा एको है, एको है भाई, एको है, सारे उस रब दे बनाए हुए ने। और जस जी कहने हिंदुस्तान की असल हकीकत बारे बारे देशों समझ आ चुकी है। सो इस तरह साढ़े को जसवंत समरा उन्होंने कहा कि जसवंत कौर समरा वालों टीवी 84 के समुचे परिवार ने सांझी सत श्री अकाल प्रवान करनी। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। खालिस्तान जिंदाबाद। बिल्कुल। सो इस तरह साढ़े को मैसेज आ गया अगा गुल जी का, एक कहते डॉक्टर अमनजीत सिंह जी और सिस्टर कौर वेलकम, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। इट्स ट्रू बोचे जर्नलिस्ट फ्रॉम केनिया सेड वंस बिफोर रा वाज किक्ड आउट ऑफ कैनेडा इट्स अबाउट टू हैपन अगैन। हाँ नहीं इट्स हैपनिंग, ये जिहड़ा इन्होंने चीका मार रहा एस जयशंकर जिवें रिएक्ट किया, इहदा मतलब यह है भी उन्होंने नैशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के कहने तो पहला ही इन्हों किक आउट किया होगा। निहंग सिंह जी कहते ग्रेट इनफॉर्मेशन थैंक्स एक्सलेंट प्रोग्राम। सो गुरमुख सिंह गुरमुख जी कहते हैं वह भी फतेह बुलाते हैं सानू खालसा जिंदाबाद कहते हैं। और इस तरह मैसेज जुबेर याकूब होर काफ़ी सारे मैसेज ने उन्होंने एकदा तो जुबेर याकूब साहब ती पाकिस्तान बारे जानना चाहते हो, हूँ गल बहुत बार मैं नहीं कहता है क्योंकि बाबा बुले शाह मैं याद आ जाते हैं कि सच बोलियाँ भांबड़ मचदा है, झूठ बोलना ता कुछ बचदा है, जी दोनों गल्लां तो जकदा है, जच जच के जेबा कहती है, मूँह आई बात ना रहती है, इसलिए मूँह मैं ना ही खोला तो बेहतर है। पर ये यकीन करना भी मैं दो वेले दुआ गो हुंदा है पाकिस्तान दे अवाम लई लोकां लई, और रब दे अगे यही अरदास है कि पाकिस्तान इस मौजूदा क्राइसिस चो निकले मजबूती नाल सच हक इंसाफ दी जिहड़ी है डगर दे उत्ते तुर के ही मसलियां दा हल हुंदा है। तुहाडे कोल कुरान मजीद है, एक इस्लाम जिस दियां अपनियां वैल्यूज ने, सो जे सच दे उत्ते कोई खलोएगा तो उसनू उसका मुल भी तारना पैंदा है। पर जे समाज का एक वड्डा हिस्सा डर जाए जां करप्शन का शिकार हो जाए जां बेदिल हो जाए ना उम्मीदी तो इस्लाम के खिलाफ है। उम्मीद सानू पुर उम्मीद ही रहना चाहिए, लेकिन जेड़ा सच की गल करता है उदा साथ भी देना चाहिए जेड़ा अज पाकिस्तान बहुता नज़र आउंदा नहीं है। सो मैं चाहवागी तुसी टॉपिक वाल भी आ जाओ क्योंकि टाइम काफ़ी हो चुका है। जगतार सिंह जौल असी इस केस बारे लगातारता नाल 5 साल पहला जदों ये भाणा वपराया जांदा है बिल्कुल ये भी सबूत सामने आए जिहड़ा हुण ईवन ट्रायल भी चल रहा, और उस दे विच जिहड़ा एक खास ग्रुप रिप्रीव जिन्हां ने साथ दित्ता है उन्होंने ही यह इंकशाफ किया सी कि किवें जिहड़ा हुण जिहड़े 3 रीजन ने यूनाइटेड किंगडम दे ब्रिटेन दे स्कॉटलैंड उहदा एक हिस्सा है, और स्कॉट है जग्गी जौल स्कॉटलैंड दा रहण वाला, और उत्थे उन्होंने अपने अपने राइट्स ने नॉर्दर्न आयरलैंड स्कॉटलैंड वेल्स दूसरा। हुण ये किवें 5 साल पहला विआह कराण गया जग्गी जौल जदों विआह हो जाता है अपनी वाइफ दे नाल सिंघणी नाल शॉपिंग लई है ते किवें उन्हूं घेर के आके गड्डी सुट के पुलिस चुक के लै जांदी है, और रिप्रीव दा इह कहणा है भी ये होया ही MI6 जिहड़ी इहनां दी बाहरले मुल्कां च एक्ट करन वाली इंटैलीजेंस है उहदी टिप ऑफ दे उत्ते, और इस नूं अजे तक चैलेंज नहीं कीता गया कि भाई ये नहीं होया। पर जो ब्रिटिश गवर्नमेंट दा रवैया है थ्रू आउट, किन्ने प्राइम मिनिस्टर इस पीरियड दे विच बदले ने, लेकिन किसी ने भी हालांकि कोई प्रॉपर चार्जशीट फाइल नहीं हुई 5 साल तो ज़्यादा वक्त, और यूनाइटेड नेशंस की जिहड़ी इस फील्ड नाल डील करने वाली संस्था है उन्हें भी इनू इलीगल डिटेंशन किया है। स्कॉटलैंड जिहदा शहरी है, और क्योंकि स्कॉटलैंड की जिहड़ी जिहड़ा हैड हुंदा उन्हूं फर्स्ट मिनिस्टर कहिंदे ने, उन्होंने किन्नी वारी स्कॉटिश नैशनलिस्ट पार्टी के MPs ने पार्लियामेंट के विच सवाल चुकिया, एक स्टेज पर 130 के करीब मैंबर्स ऑफ पार्लियामेंट ने इस दे उत्ते, लेकिन क्योंकि आप ही जड़े ने वो करवाने वाले ने तो एक्टिव वो कह देंगे जी वी आर वर्किंग एवरीथिंग विल बी दिस दैट, और हुण ये जड़ी स्टेटमेंट दी नैशनल च लगी है ये जग्गी जौल दे ब्रदर ने गुरप्रीत सिंह
पिछले दिनों च जिहड़े हुण फस्ट मिनिस्टर बने ने सज्जन स्कॉटलैंड दे उन्हां नूं मिले और जिवें उन्हां ने जगतार सिंह जौहल बारे पॉजिटिव रिस्पोंस किया उस नूं लै के इस ईवन स्टोरी दी हैडलाइन ये है कि फस्ट मिनिस्टर रिस्पोंस टू जगतार सिंह जौहल केस शेम्स यूके गवर्नमेंट। हुण ये अपने गुरप्रीत सिंह कह रहे हैं कि भाई जिवें उन्होंने फस्ट मिनिस्टर ने रिस्पोंड किया और जिवें यूके दी फॉरेन मिनिस्ट्री कर रही है उन्हां च जमीन आसमान का फर्क है और उन्होंने ये कहा कि भी मैं तो ज 2017 तो ब्रदर नूं फड़िया हूँ छेवां साल है मैं कंपेन कर रहा कि उन्हें कहा जी भी मैं जो फस्ट मिनिस्टर नाल मिलिया ये मीटिंग पेनफुल सी और उन्होंने ये कहा कि भी ये जड़ी उन्होंने मिस्टर फॉरेन सैकटरी उन्होंने जेम्स क्लेवरली उन्होंने कहा स्कॉटिश गवर्नमेंट्स पोजिशन इज़ क्लीयर एंड अनइक्विवोकल देयर इज नो लीगल बेसिस फॉर जगताज डिटेंशन एंड ही शुड बी सैट फ्री। हूँ स्कॉटलैंड का फस्ट मिनिस्टर क्या भाई उन्होंने छोड़ो कोई लीगल बेस नहीं है उन्होंने डिटेन कर फिर उदे तो उन्होंने कहा कि इट शेम्स द यूके गवर्नमेंट विच हैज़ द पावर टू सीक इज रिलीज बट डिक्लाइंस टू डू सो इंस्टेड मेकिंग वेग स्टेटमेंट्स ऑफ कंसर्न फॉर इज वेलफेयर कि एवं हवाई बयानबाजी कर रहे हैं कि जी सानू बहुत फिक्र है असी देख रहे हैं भी कोई टॉर्चर तो नहीं हो रहा लेकिन जिहड़ा है उहदी रिलीज लई कोई एफर्ट नहीं कर रहे और उन्होंने फस्ट मिनिस्टर नूं मिलन तो बाद उन्होंने कहा आई एम ग्रेटफुल दैट फस्ट मिनिस्टर टुक द टाइम टू मीट मी सो सून आफ्टर गैटिंग द जॉब क्योंकि नवा बनया पहली बीबी रिटायर हो गई है मतलब उन्हें छड़ दिता है जो ही हैज़ बिन फॉलोइंग जगतार्ज केस फॉर ए लॉन्ग टाइम एंड रेकगनाइज ही इज़ आर्बिट्रेरली डिटेंड एंड टोल्ड मी ही विल डू एवरी थिंग ही कैन टू ब्रिंग माई ब्रदर होम। उन्हें कहा जी मैं जो भी कर सकिया कराँगा तुहाडे भरा नूं लियाण लई ये बहुत पावरफुल उन्होंने कहा द कंट्रास्ट विद माई रीसेंट मीटिंग विद फॉरन सैकटरी जेम्स क्लेवरली वॉज पेनफुल। हूँ जेम्स क्लेवरली फॉरन सैकटरी है इधर सो असी यही कह सकते हैं कि भाई इन्नी लंबी लिस्ट होंगी जाती है जिन्होंने ये चुक चुक के अंदर दे रहे हैं अजय जगतार जौहल जगतार सिंह जौहल उन्होंने फुल नेम है जग्गी जौहल उन्होंने प्यार कहा जाता है पांच साल तो ज्यादा ब्रिटिश सिटीजन कौमी इंसाफ मोर्चे वाले बैठे ने कि भाई 25-25-30 साल आए जड़े ने छड़ो 10 बंदे चुक के उन्होंने 2900 किलोमीटर डिब्रूगढ़ भेज दिता ने NSA ला के जिन्होंने की करना है उन्होंने कदों तक रखना है पोलिटिकल डिसीजन है तो ये सब दे चलदियां भी जे साडे एक तबके नूं लगे कि जी नहीं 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 जे मोदी आ रहा मोदी ने किहड़ा सिखां नूं मारिया है और दूजा राहुल गांधी आया जी जे असी फोटो लुआ भी लई तो ऐसा इस दे लई तो मैं यही समझदा कि भाई वो कई बार कथावाचक बयान दे हुंदे ने कि भी इन्नियां फिटकारा होण ते लानत बनती है इन्नियां लानतां होण ते त्रिग बनता है तो मैं ये लगता है कि भी इन्हां लई तो हरदू लानत ये इन्हां दे कन्नां दे नेड़े टेप ला के रख दो तो जे 24 घंटे भी चलदियां रहण ते वह भी लानतां इन्हां दे उत्ते थोड़ियां ने जी डॉक्टर साहब थोड़ा बहुत शुक्रिया। इस वक्त लैण ब्रेक प्योर तुसीं कितने जाणा मिलदे आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक।